लेलैंड का इंजन में हार्नेस वगैरह भी। अशोक लेलैंड इंजन का मॉडल का किधर है? इसके अंदर केबिन के अंदर इशू इसका रखा हुआ है। इशू यहाँ पे निकाल दिया, वैसे लगाता है हाईवा वगैरह में ये बगल में ही दे देता है। ये दिया है ना। हाईवा वगैरह में बाहर ही ऐसे साइड में रख देता है। हाँ, जनरली यहाँ पे लगा रहता है। इसके अंदर रख दिया है। ईजीआर वो वाला दिया उधर। मंगाऊंगा, पेट्रोल पंप से मंगा के लेते हैं। इसी का जुगाड़। पेट्रोल पंप से खरीद के मंगाऊंगा। यार ये सब बड़े यूज कर रहे हैं। बटन की इधर